बहुत लंबे समय से जो चल रही थी डिमांड कि वेस्टर्न रेलवे से कोंकण को जोड़ने वाला एक माध्यम होना चाहिए, एक ट्रेन होनी चाहिए। तो जो आपको प्रॉमिस किया था वो आज पूरा हो रहा है। ये वेस्टर्न रेलवे से यानी बोरीवली बांद्रा इस साइड से कोंकण की पहली ट्रेन है और इसमें सह्याद्री और कोंकण की जो प्राकृतिक छटा है, जो देखने लायक एक मनोरम नेचुरल सीनरी है, वो दिन में आपको देखने को मिलेगी। 15 स्टॉपेजेस है। ये ट्रेन आपको समर्पित है। बहुत